गर्मी से बेहाल एक आदमी को उसका प्यारा बंदर बर्फ के चूरे से अच्छे से रगड़ रगड़ कर ठंडक पहुंचाने की कोशिश करता है। लेकिन आदमी की गर्मी जैसे जाने का नाम ही नहीं ले रही। थक हार कर बंदर उसके चारों ओर एसी लगवा देता है और उसके हाथ में कुल्फियों की भरमार कर देता है। पर फिर भी आदमी का पसीना थमने का नाम नहीं लेता। गर्मी से बौखलाया आदमी गुस्से में आकर तोड़फोड़ करने लगता है। तभी अचानक उसका कबूतर एक प्लेन से उड़ता हुआ आता है और ऊपर से बर्फ की जोरदार बारिश कर देता है। जैसे ही बर्फ गिरती है, आदमी और बंदर ठंडक से झूम उठते हैं और हंसी खुशी नाचने लगते हैं। लेकिन कबूतर रोने लगता है क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।